वेटर चिकन कढ़ाई जैसे इनके सामने रखा है। ये झट से ब्रीफ केस में डाल देते हैं और वेटर को बुलाते हैं और गुस्से से बोलते हैं, तेरा हिम्मत कैसे हुई खाली बर्तन हमारे सामने रखने के लिए? तो वेटर बोलता है, मैं तो चिकन ही लाया था, खाली कैसे हो गया? फिर ये मैनेजर को बुलाने को कहता है। फिर मैनेजर आता है तो ये बोलते हैं, हमको 1 घंटे से वेट करवाया और अपर से लाया खाली बर्तन। तो मैनेजर बोलता है, आप चिंता ना करें, मैं दिखता हूँ। और वो चले जाते हैं और ये दोनों बेहद खुश हो रहे थे। मैनेजर और वेटर सीसीटीवी चेक करते हैं तो देखते हैं कि ये चिकन कढ़ाई को तो ब्रीफ केस के अंदर रख लिया है। फिर आगे इस कस्टमर के साथ जो हुआ देखना बिल्कुल भी मिस मत करना। उससे पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। फिर मैनेजर इनको रेस्टोरेंट के झूठे प्लेट धोने के लिए रख लेता है।